नमस्कार दोस्तों, प्रियांशु मेडिकोज यूट्यूब चैनल में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। आज आपको हम इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं बेनाड्रिल कफ सिरप के विषय में संपूर्ण जानकारी। तो आप हमारे वीडियो में नए हैं, हमारे चैनल पर नए हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें, कमेंट कर लें और बेल आइकन की घंटी को दबाना ना भूलें, क्योंकि जैसे भी मेरा मेडिसिन वीडियो कोई भी अपलोड होता है तो सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बेनाड्रिल कफ सिरप, सबसे पहले बात की जाए तो दोस्तों डॉक्टर की 50 ईयर की चॉइस है, डॉक्टर की ट्रस्टेड है ये 50 ईयर से चलती हुई बेनाड्रिल कफ सिरप। दोस्तों ये 150 ml की शीशी में आती है, बॉटल में आती है और 150 ml की बोतल की प्राइस दोस्तों आपको 155 रुपया पड़ता है। और मैन्युफैक्चर्ड की बात की जाए दोस्तों 10/2023 की मैन्युफैक्चर डेट है। एक्सपायरी डेट की बात की जाए दोस्तों तो 9/2024 की एक्सपायरी डेट है। दोस्तों इस दवा को किसने तैयार किया है, कौन सी कंपनी ने तैयार किया है, बेनाड्रिल को कौन सी बनाती है, तो जे.एन.टी.एल कंज्यूमर हेल्थ इंडिया प्राइवेट लिमिटेड इस बेनाड्रिल को बनाने का काम करती है। दोस्तों कंपोजिशन की बात की जाए तो दोस्तों तो डिफेनाहाइड्रोमाइन, हाइड्रोक्लोराइड, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट एंड इथानॉल, इसमें सारे कंपोजिशन मिला हुआ है। और दोस्तों कंपोजिशन की बात की जाए दोस्तों डिफेनाहाइड्रोमाइन हाइड्रोक्लोराइड 14.8 mg मिला हुआ है, एमोनियम क्लोराइड 138 mg मिला हुआ है और सोडियम सिट्रेट दोस्तों 57.3 mg मिला हुआ है। इथेनॉल दोस्तों 95% आता है, 0.2625 ml में ये कंटेंट के साथ देती है, मिलाती है। इथेनॉल जो दोस्तों 5.0% के साथ होती है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छे टेस्ट के साथ ये कफ सिरप आता है बेनाड्रिल। दोस्तों किसी भी प्रकार के सर्दी, खांसी, गले में खरांच, ये तमाम समस्याओं को ये बेनाड्रिल कफ सिरप दूर करता है। दोस्तों बेनाड्रिल की अगर बात की जाए तो बेनाड्रिल पुराने से पुराने कफ, पुराने से पुराने खांसी को ये मदद करता है। दोस्तों ये फेफड़े में जमे हुए कफ को बाहर निकालता है। दोस्तों ये ईयर बैग से कफ को निकालने में मदद करता है, जैसे नाक से पानी चलना, दोस्तों कफ के कारण सीने में दर्द हो जाना। दोस्तों ये दवा पीने से, बेनाड्रिल कफ सिरप पीने से आपके जितने भी खांसी की समस्या हो, सर्दी की समस्या हो, एलर्जी की समस्या हो, ये दवाई बहुत ही तुरंत रिलैक्स मिलता है। दोस्तों खास करके ये दवा आपके सीने में कफ जमा हुआ है, बलगम जमा हुआ है। दोस्तों बहुत ऐसे खांसी होते हैं जो खांसी होने के बाद बलगम नहीं निकलता है, सिर्फ खांसी होती है। और कुछ ऐसे खांसी होते हैं खांसी के साथ साथ उसमें बलगम कफ निकलता है, तो वो बेड खांसी होते हैं दोस्तों। तो ये सब सारी समस्याओं में, सारे खांसी में ये बेनाड्रिल बहुत ही अच्छा काम करता है। किसी भी प्रकार की खांसी को ये बेनाड्रिल आप पीजिए, बहुत ही आपको आराम मिलेगा। दोस्तों बेनाड्रिल भारत की नंबर 1 कफ सिरप में एक माना जाता है और अच्छे फार्मूलों के साथ कफ फार्मूला में ये नंबर 1 कफ सिरप कहलाता है। दोस्तों बहुत ही अच्छे रिजल्ट के साथ, अगर आपको किसी प्रकार की समस्या है, खांसी की समस्या है, एलर्जी की समस्या में, किसी प्रकार की समस्या में बेनाड्रिल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको पीने की यूज कैसे कर सकते हैं तो हम आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों इसको बच्चे भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों 4 से लेके 6 माह तक के बच्चे को आप जो है 2.5 ml सुबह शाम दे सकते हैं और 6 ईयर से लेके 12 ईयर्स तक के बच्चे को आप
1 ml यानी कि 5 ml से 1 डिस्पोजल यानी ढक्कन से 5 ml से 2 टाइम दे सकते हैं। और दोस्तों 12 साल से एभव उम्र के लोग को आप 2 ढक्कन से सुबह शाम दे सकते हैं, 10 ml यानी कि सुबह शाम दे सकते हैं। और उम्र के अनुसार डोजेस को आप बढ़ा सकते हैं। और इस दवा का प्रयोग कराने से पहले दोस्तों आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करके इस दवा का प्रयोग कराएंगे। दोस्तों इससे कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकता है। दवा को लेने के बाद आप कोई भी काम ना करें, 4 से 5 घंटा तक काम ना करें, क्योंकि इससे परेशानी बढ़ सकती है। और इस दवा को पीने के बाद तुरंत पानी ना पिएं, थोड़ा देर के बाद पानी पिएं, तो फिर आपको ये बहुत ही ज़्यादा मदद कर सकता है। तो वीडियो में बेनारिल की वीडियो आपको जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी होगी तो आप हमारी वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, कमेंट कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करके कमेंट कर दीजिएगा और अपने दोस्ती को शेयर कर दीजिएगा। तब तक मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एवं नमस्कार।